बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अपने चैनल कदूस सलाम रेसिपी में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ बीफ गोश्त को सेव करने की रेसिपी। बहुत ही आसान और यूनिक तरीके से रेसिपी बनाना बता रही हूँ। जिस इलाके में लोड शेडिंग का खदशा होता है कि लाइट का आना जाना रहता है, गोश्त ख़राब होने की टेंशन लगी रहती है, बगैर फ्रिज बगैर लोड शेडिंग के टेंशन ख़त्म किए आज हम रेसिपी तैयार करेंगे। पहले ज़माने में बहुत से हमारे जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं वो इस तरह ही गोश्त सेव किया करते थे। रेसिपी आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बता रही हूँ। वीडियो को बगैर स्किप किए अंत तक देखें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। आज रेसिपी शुरू करते हैं। आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ बीफ सेव करना। बीफ गोश्त को हम सेव करेंगे बगैर फ्रिज के। लोड शेडिंग के दौरान हमें मसला बनता है कि गोश्त को हम फ्रीज़ में करते हैं तो वो ख़राब होने का खदशा होता है। मेरे इस तरीके से अगर आप फ्रीज़ करेंगे गोश्त या आप सेव करेंगे तो यकीन करें आपको कभी भी मसला नहीं पेश आएगा। आप आसानी से 6 माह तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ना फ्रिज में रखेंगे ना ही हम फ्रीज़ करेंगे इसको। ये देखिए माशाल्लाह गोश्त मैंने ले लिया। ईद के वक्त जब हमारे घर बहुत ज़्यादा गोश्त होता है तो हमें मसला बनता है कि हम इसको सेव कैसे करें। जितना गोश्त आपने सेव करना है उस हिसाब से आप पीस काट लें। चर्बी वगैरह थोड़ी सी साथ रहने दें और बकाया चर्बी इसकी उतार दें। इस तरह मैंने 1 किलो गोश्त ले लिया। इसको मैं अच्छी तरह वाश कर लेती हूँ। गोश्त को अच्छी तरह वाश करने के बाद एक बर्तन में डालेंगे इस तरह। ये बहुत ही आसान और यूनिक तरीके से मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करनी। ना लोड शेडिंग का खर्चा, ना ही फ्रिज घर में होने की कोई टेंशन। यानी कि गोश्त डालने के बाद मैं थोड़ा सा इसमें हस्बे ज़ायक़ा नमक डालूंगी। 1/2 टेबल स्पून डाल रही हूँ और इसी के साथ मैं डालूंगी 1 कप पानी। ये गिलास लिया मैं इसमें हाफ डालूंगी। ये देखिए 1 कप चला गया। इसके अंदर कवर करके हम इसको पकने के लिए रख देते हैं। थोड़ा सा बस हम गलाएंगे, ज़्यादा देर हम इसको गलाना नहीं। जो इसका ब्लड है वो भी खुश्क हो जाए और इसका पानी भी अच्छी तरह ड्राई हो जाए, फिर मिलते हैं। 5 से 7 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो यहाँ देखिए माशाल्लाह पानी ड्राई होना शुरू हो गया। इसमें मैंने ना ही अदरक लहसुन ना प्याज ना ही कोई इसमें टमाटर शामिल किया है। ईद को जब आपने सेव करना तो मेरे इस तरीके से आपने ज़रूर सेव करने की रेसिपी दूसरों से भी शेयर करनी है। ये देखिए माशाल्लाह थोड़ा सा अभी गला, लेकिन फुल गला नहीं, और थोड़ा सा पानी इसके अभी अंदर है वो इसको अच्छी तरह ड्राई कर लेते हैं। अब हमने यहाँ मिक्स करके चम्मच बराबर चम्मच हिलाते हुए हम इसको पानी ड्राई करेंगे। देखिए पानी अच्छी तरह ड्राई हो चुका है और ये देखिए माशाल्लाह बिल्कुल सेपरेट हो गया। तले ने छोड़ दिया ये बोटी को और पानी भी ड्राई हो गया। ये देखिए माशाल्लाह। अब मैं फ्लेम ऑफ करती हूँ। इसको थोड़ी देर हम ऐसे मिक्स करेंगे क्योंकि जो इसके अंदर थोड़ी सी अभी कमी यहाँ पेशी लग रही है वो भी बिल्कुल सही हो जाए। अब इसको ठंडा होने के बाद मैं एक ट्रे में सेट कर लेती हूँ। अगर आपका गोश्त ज़्यादा हो तो आप ऐसे करें कि मलमल का कपड़ा बिछाएं चारपाई के ऊपर और धूप में इसको फैला दें। मैं एक बड़ा सा ट्रे ले रही हूँ क्योंकि मेरे पास गोश्त कम होने की वजह से मैं इसको ट्रे में ही फैला लूँगी। देखिए इस तरह गैप गैप के पूरा गोश्त हम इस ट्रे के अंदर फैला देंगे। इस तरह करके हम खुला पीस को रखेंगे और अच्छी तरह फैला देंगे। इसको हम कम से कम 3 से 4 धूप लगवाएंगे, अच्छी तरह ये सूख जाए, फिर मिलते हैं। धूप में इसको रख देते हैं। गोश्त को उबालने के बाद मैंने इसको धूप में फैला दिया था 3 दिन से 4 दिन तक के लिए, लेकिन 2 से 2.5 दिन के लिए ही मैंने देखा तो माशाल्लाह ज़बरदस्त सूख चुका है। सख्त धूप होने की वजह से जल्दी सूख गया। ये देखिए माशाल्लाह आपको आवाज़ से अंदाज़ा हो गया था कितना ये सूख चुका है। अब हम इसको किस तरह सेव करेंगे। एक शीशे की बोतल लें या जार लें या कोई प्लास्टिक का डिब्बा ले लें। तो देखिए आवाज़ माशाल्लाह ज़बरदस्त सूख चुका है। ये देखिए पहले बोटी बहुत बड़ी बड़ी लग रही थी, अब बोटी सूखने के बाद छोटी हो गई। ये देखिए माशाल्लाह बिल्कुल परफेक्ट गोश्त होता है। जिन इस इलाके में लोड शेडिंग का खदशा होता है उधर गोश्त ख़राब होने की
टेंशन होती है। लेकिन आप मेरे इस तरीके से अगर रेसिपी को फॉलो करेंगे तो यकीन करें आप मुझे दुआएं देंगे कि बगैर फ्रीज़र के, बगैर लोड शेडिंग के हम गोश्त को सेव कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर पहले से सब्सक्राइबर हैं तो तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको मेरा ये तरीका कैसा लगा है। चलती हूँ, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।